नमस्कार दोस्तों। ये जो आप फोटो देख रहे हैं, ये एक तरह की जाली होती है। और ये जाली कहाँ लगी रहती है? अपने फ्रिज में, जो घर का फ्रिज यूज होता है। और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कंडेंसर। कंडेंसर लाइन होती है और इसका काम होता है, जो फ्रिज के अंदर जो गैस रेफ्रिजरेंट रहती है, वो इसी पाइपों से होती हुई गुजरती है और ये गर्म होता है। और बहुत से फ्रिज के अंदर ये देखने को नहीं मिलती है। आजकल जो फ्रिज आ रहे हैं उसमें साइड में रहती है, तो उसकी बॉडी क्या साइड से गर्म होती है। इसी को कंडेंसर लाइन बोलते हैं। और अगर इस कंडेंसर लाइन या रेफ्रिजरेटर के बारे में डिटेल में आपको वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल पे जाके आप देख सकते हैं।